अब एकदम सही वाला मज़ा आने वाला है बिकॉज प्रोडक्ट्स जो लॉन्च होंगे ना वो एक नंबर हर कितने लॉन्च होने वाले हैं। सो वेलकम बैक टू द चैनल गाइस, माय नेम इज जॉनी एंड यू आर वाचिंग टेकफेस। आज से हम चालू करेंगे रेगुलर कंटेंट को डालना। वेल बेसिकली आज का जो वीडियो है इट इज़ गोना बी ऑल अबाउट कि एक कंप्यूटेक्स आने वाला है 4 दिन के अंदर ताइवान में, तो वहाँ पर क्या क्या रिलीज़ होगा। सेकेंडली वो चीज़ें जब रिलीज होंगी तो वो क्या इम्पैक्ट डालेंगी इंडियन मार्केट के ऊपर। एंड थर्डली, शुड यू रियली बिल्ड अ पीसी राइट नाउ। देखो, थर्ड क्वेश्चन का सिंपल आंसर है मत खरीदो अभी सिस्टम, भूल जाओ। एक महीने के लिए रुक जाओ, क्योंकि एक महीने के बाद जब तुम बिल्ड करोगे ना मज़ा ही आ जाने वाला तुमको फॉर श्योर। एंड यू विल से डेफिनेटली कि भाई सिस्टम जो है ना वो हो गया है फ्यूचर प्रूफ। तो वो काम करने के लिए एक महीने रुकना इज़ कम्प्लीटली वर्थ इट। ठीक है, चालू करते हैं वीडियो को अभी हाल। लाइक शेयर सब्सक्राइब अगर कर सकते हो तो प्लीज़ कर दो। एंड माय नेम इज जॉनी एंड लेट्स जस्ट बिगिन द वीडियो राइट अवे। सो 3, 2, 1 ओके। पॉइंट नंबर 1 से चालू करते हैं हम। पॉइंट नंबर 1 ये है कि AMD जो सामान रिलीज़ करेगी ऑन द कंप्यूटेक्स विद इन लाइक 3-4 डेज, तो वहाँ पर देखो वो चीज़ों को अनाउंस करेगा। एक महीने के बाद वो चीज़ें जो है मार्केट के अंदर अवेलेबल होंगी। ठीक है, नाउ अगर हम इंटेल के बारे में बात करें तो हमें नहीं पता कि इंटेल अपना 10 नैनोमीटर कब लॉन्च करेगा, लेकिन AMD लॉन्च करने वाला है इन 4 दिनों के अंदर, मतलब अनाउंस करने वाला है इन 4 दिनों के अंदर अपना 7 नैनोमीटर का आर्किटेक्चर, यानी कि राइजन का 3rd फ्रिकिंग जनरेशन। यहाँ पर एक तो पॉजिटिव बात यह है कि तुम्हारा 3rd जनरेशन के अंदर बेटर IPC होगा, यानी कि सेम क्लॉक स्पीड के ऊपर बेटर परफॉर्मेंस दे पाएगा वो चीज़। एंड सेकेंड चीज़, मेजर चीज़ ये है कि 3rd जनरेशन के राइजन के अंदर ज़्यादा कोर्स हैं। मतलब कि जो तबाही मचाई थी AMD ने विद द 1st जनरेशन राइजन, वो एग्जैक्ट सेम तबाही मचा रहा है विद द 3rd जनरेशन राइजन। मेरे को तो यकीन नहीं हो रहा है, मैं फालतू में ही बहरा रहा हूँ अगर मैं अपने एक्साइटमेंट को कंट्रोल करूँ। एंड इफ़ वी टॉक अबाउट सेकेंड थिंग, तो AMD विल डेफिनेटली बी रिलीजिंग देयर ब्रांड न्यू GPUs। नाउ दीज आर रूमर्ड टू बी अगेंस्ट द 2060 एंड द 2070। नाउ देखो, जो भी वो ग्राफिक कार्ड आते हैं, एक बात तो क्लियर है कि व्हेन दीज ग्राफिक कार्ड्स विल गेट रिलीज्ड, हो सकता है उनका नाम RX 3070 एंड 3080 हो, पता नहीं क्या नाम होगा उनका, लेकिन कुछ ना कुछ तो RX पे आएगा वो चीज़ें। ठीक है, लेकिन एक बात तो क्लियर है, व्हेन दीज थिंग्स विल गेट रिलीज्ड AMD will get a major competition in the graphic card field. Although the AMD graphic card will not have the ray tracing वाला सामान in them, लेकिन still NVIDIA will get a competition and both of them, NVIDIA हो गया एक साइड हो गया AMD, कोई ना कोई एक बंदा तो डेफिनेटली प्राइस को गिराएगा। एंड जब वो प्राइस गिराएगा आफ्टर लाइक 2 मंथ्स, वैसे एक महीने के अंदर नया सामान रिलीज हो जाएगा एंड 1.5 महीने के अंदर प्राइसेस कम होने चालू हो जाएंगे। तो जो भी होगा डेफिनेटली एक बात तो क्लियर है दैट कंज्यूमर्स आर गोइंग टू गेट बेटर वैल्यू फॉर मनी प्रोडक्ट्स फॉर अ फैक्ट वाली बात है। ये हो गई 2 मेजर बातें कि प्रोसेसर्स नए आएंगे, ठीक है, एंड ग्राफिक कार्ड नए आएंगे। AMD विल रिलीज देयर ब्रांड न्यू GPUs एट आई गेस स्लाइटली 2000-3000 रुपये सस्ता माल निकालेगा AMD। एंड उनके अंदर RTX वगैरह नहीं होगा, एंड मतलब रे ट्रेसिंग नहीं होगा। एंड जो AMD का अपना प्रोसेसर हो गया उसके अंदर R7 के अंदर 12 कोर 24 थ्रेड, मतलब भयानक ही हो रहा है। R5 के अंदर 8 कोर 16 थ्रेड कुछ भी हो रहा है। R3 के अंदर 6 कोर 12 थ्रेड, मतलब i7 बेचारा बोलेगा कि भाई हम तो कुछ है ही नहीं, हमें तो मतलब भूल ही जाओ। तो भाई बहुत मज़ा आ रहा है, बहुत कुछ भी हो रहा है। इट्स जस्ट एक्साइटिंग। मतलब इसको अगर तुम एक्साइटिंग नहीं बोलोगे तो फिर तुम किसी को एक्साइटिंग नहीं बोलोगे। इन द कंप्यूटर फील्ड के बारे में बात कर रहे हैं, ठीक है, बहुत सी चीज़ें एक्साइटिंग होती हैं। ठीक है, ओके। सो ये सब बात हो गई। अब अगर जैसे ही एक महीने के अंदर ये चीज़ें रिलीज़ होंगी, OLX क्विकर के ऊपर तुम्हारा जो सामान है, यानी कि 1st जनरेशन का राइजन हो गया, इंटेल का हो गया तुम्हारा 7 जनरेशन 6 जनरेशन, दीज थिंग्स आर रैपिडली गोइंग टू गेट सोल्ड ऑन दी OLX एंड क्विकर, यानी कि सेकेंड हैंड मार्केट। तो जब तुम सेकेंड हैंड PC को बिल्ड करोगे तो तुम जाकर बंदे से ये बोल सकते हो कि देख भाई राइजन का जो नया वाला आया है उसके अंदर R3 के अंदर ही 6 कोर हैं और तू भाई 4 कोर की चीज़ को इतना महंगा बेच रहा है, तो फिर ही हैज़ टू रिड्यूस द प्राइस ऑफ दैट थिंग। सो फिर बार्गेनिंग काफ़ी बेटर कर पाओगे तुम एक महीने के बाद में। एंड दीज आर सपोज टू गेट ऑन सेकेंड हैंड मार्केट, दैट्स अ फैक्ट फॉर श्योर, ये तो होना ही है। ठीक है, तो ये 3 बातें हो गई तुम्हारी, ग्राफिक कार्ड का हो गया, प्रोसेसर का हो गया, सेकेंड हैंड मार्केट का हो गया। एंड थर्ड चीज़ जो है, मतलब सॉरी जो फोर्थ चीज़ है कि अगर तुम PC को भी हाल बिल्ड करने वाले हो तो मैं बोलूँगा कि अगर अर्जेंट नहीं है तो वेट करो, अगर अर्जेंट है तो सेकेंड हैंड PC बिल्ड करो, बिकॉज फर्स्ट हैंड PC भी अभी हाल इन्वेस्टमेंट करना
बिल्कुल भी सही नहीं है. इफ़ यू रियली नीड अ PC सिस्टम राइट नाउ, PC सिस्टम, कंप्यूटर सिस्टम राइट नाउ, देन प्लीज़ बाय अ सेकेंड हैंड PC फॉर लाइक 1 मंथ. इसके अंदर अगर सिस्टम बिल्ड कर रहे हो, सेकेंड हैंड पे जाओ, फर्स्ट हैंड पे जाने की ज़रूरत नहीं है. प्लीज़ गेट दैट थिंग स्ट्रेट इन योर हेड. ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, समझने की काफ़ी ज़्यादा ज़रूरत है. थैंक यू. ऑल्सो कंप्यूटर्स के अंदर जो भी सामान आएगा, आई विल डेफिनेटली अपडेट यू गाइज विद ऑल दोज थिंग्स. सो आई एम गोना मीट यू गाइज इन द नेक्स्ट वन. टिल देन टेक केयर एंड पीस आउट एंड सायोनारा एंड खुश रहो एंड जस्ट टेक केयर. And don't build a PC right away. Just don't do it. Just don't build PC. Peace out, everybody. Take care.